तो दोस्तों देखिए यहाँ पर बूफर के अंदर जो अभी मैंने आपको आवाज़ सुनाया वो आवाज़ आ रहा था, तो हमने एक बूफर की एक आईसी को चेंज करा है 2050 जो ब्रिज के अंदर लगी हुई होती है। तो दोनों में से कोई भी आईसी आप चेंज करके देख सकते हैं। और ये जो एक्स्ट्रा साउंड आ रहा था ये हमारा जो ख़त्म हो चुका है। तो होम थिएटर हमारा बिल्कुल बढ़िया हो चुका है।